गाइस ये बहुत ही प्यारी साइड बनने वाली है, जिसके नीचे जो है लोहे का फ्रेम दे रहे हैं और जो सिटिंग का है वो हमने कीकर की लकड़ी का स्ट्रक्चर तैयार किया है और बैक के लिए हमने MDF कर्व की है। बहुत ही प्यारी फिनिशिंग आने वाली है इस साइड की। ये जो है हम फूड कैफ़े में यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पे पिज़्ज़ा गार्डन बना रहे हैं, उसके अंदर ये साइड सिटिंग होगी सारी। तो इसकी मुकम्मल वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेगी। तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि इस तरह की मज़ीद टेक्निक वीडियो और न्यू वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। ये देखिए।